हेलो फ्रेंड्स, हिचकी व्लॉग स्टार्ट हो गया मेरा। अचानक से हिचकी आई तो सोचा व्लॉग बना लेते हैं। क्या शकल लग रहा है मेरा। तो खुशू, क्या कर रहे हो बेटा? देख रहा है कितना हिचकी आ रहा है मुझे। झामू, जाओ थोड़ा सा छत पे पढ़ लो बेटा, धूप है। ये क्या तरीका है नाचने का? बाहर तो अभी मैं भी छत पे से आई हूँ। धूप बहुत अच्छा निकला है, तो ठंड में तो धूप का ही तो जरूरत होता है ना। ऐसे रखो, ऐसे। हिचकी अभी मैंने पानी पिया। कभी कभी लोग बोलते हैं ना कि जो हिचकी आए तो पानी पीजिए, हिचकी बंद हो जाएगा। मेरा ज़्यादातर हिचकी स्टार्ट होता है पानी पीने से। मुझे प्यास लगा था क्योंकि मैं छत पे थी, तो मुझे प्यास लगा तो मैं नीचे आई तो पानी पिया तो हिचकी स्टार्ट। तो हिचकी तो खासकर आप लोगों के लिए ही हम बनाते हैं। आप लोगों को ज़्यादा ही पसंद है हमारी हिचकी, तो बना लेते हैं। क्या धुरंधर का कितना क्यूट क्यूट गार्डियन। जैसे लग रहा है मैं काली हो गई हूँ। थोड़ा थोड़ा पेन होता है पेट में, हल्का। मेरा बेटा ना बहुत जोर से आवाज़ चला के ना टैब देख रहे हैं, कहीं कॉपीराइट ना आ जाए। हम चाहे तो हिचकी को रोक सकते हैं, थोड़ा देर
सांस को बंद करके हिचकी रुक जाता है, लेकिन व्लॉग बनाना है इसलिए तो हिचकी रुकना नहीं। क्यों मेरा ऐसा कल ऐसा लग रहा है बुड्ढी बुड्ढी के जैसे? कैमरा नहीं साफ है क्या? मेरे को नहीं ऐसा था पहले, बहुत पहले नया नया में 2 साड़ी था ऐसा कलर का, वो पुराना हो गया गया। अब सरस्वती पूजा के लिए ऐसे ही वाला साड़ी खरीदोगे? कैसा वाला? ऐसा कैसे करना था? ऐसा क्यों? अरे यार ऐसा थोड़ी होता है। अपना पानी का बोतल यहाँ से ले जाओ। बच्चों के खिलौने से मम्मी खेलती है। क्या कर दिया? दो। क्या लगा लो ना। नहीं है ना साड़ी, क्या 2 रुपये में देता है? ला हम लगा दे। तो ना ना लगाओ ना, ना ना ओ दीजिए जम। हिचकी जो व्लॉग है ना मेरा, वो रियल हिचकी का व्लॉग बनता है, फेक हिचकी का नहीं, ठीक है? तो रियल है ये हिचकी, इसलिए जब हिचकी आई तो व्लॉग बनाना ज़रूरी था, इसलिए व्लॉग बनाई। क्या चीज़ का आवाज़ कर रहे हो ऊपर में? इस व्लॉग का नाम रखेंगे हम हिचकी पार्ट 2।
पीठ में पेन होता है, बैक साइड थोड़ा सा हल्का हल्का। हिचकी फाइनली लग रहा है कि अब हिचकी कंट्रोल में आ गया। हाँ, अब तो बहुत देर हो गया है हिचकी आने में, अब लग रहा है छूट गया। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके लिए ही, आप लोगों के लिए ही हिचकी का व्लॉग मैं बनाती हूँ, तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ भर भर के कमेंट लाइक करिएगा, ठीक है। फुल वीडियो वॉच ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।